डेंटिस्ट्री दरअसल एक आर्ट है जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म की डेंचर्स वगैरह मतलब कि आर्टिफिशियल दांत वगैरह बनाए जाते हैं। इस वीडियो में आपको दिखाएंगे किस तरह एक आर्टिफिशियल एक्रेलिक डेंचर की फिनिशिंग की जाती है और फाइनल में किस तरह पेशेंट को खूबसूरत दांत वगैरह लगाए जाते हैं और इसकी एस्थेटिक स्माइल फंक्शन और फोनेशन वगैरह इम्प्रूव की जाती है। एक्रेलिक डेंचर के बहुत सारे किस्म होते हैं। एक होता है कंप्लीट डेंचर जो टोटली आपके दांत को रिप्लेस करता है। दूसरा होता है पार्शियल डेंचर जिसमें कुछ दांत रिप्लेस किए जाते हैं। उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्टर वाहिद बख्श बाज़ार को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर भी लाजमी कर दीजिएगा।